नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। आज हम लेके आए हैं सुपर क्वालिटी के अंदर साइबेरियन हस्की। क्वालिटी आप देख सकते हैं वीडियो में। फुल वूली कोट, एक्टिव और हेल्थी पपी। पपी की पूरी जानकारी के लिए आप ओनर से कांटेक्ट कर सकते हैं। फादर मदर की वीडियो मंगा सकते हैं और जो आप डिटेल चाहते हो वो आप मालूम कर सकते हैं ओनर से। शानदार क्वालिटी की साइबेरियन हस्की पपी है। ओनर के व्हाट्सएप नंबर दे दिए गए हैं, आप कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आप लेना चाहते हैं। और डिलीवरी भी अवेलेबल है ऑल ओवर इंडिया। उसका एक्स्ट्रा चार्ज आपको पे करना पड़ेगा अगर आप मंगाना चाहते हो। देख सकते हैं क्वालिटी आप, शानदार क्वालिटी। फुल वूली कोट में ये पपी है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी क्वालिटी की पपीज लेके आते हैं। थैंक यू।